पोको का पोको X3, इसमें फॉल्ट क्या है कि ऑडियो सेक्शन म्यूट है, ऑडियो सेक्शन काम नहीं कर रहा है, नहीं लाउड स्पीकर जिससे रिंगटोन बजता है वो भी काम नहीं कर रहा है, और इसका जो प्राइमरी माइक है, सेकेंडरी माइक, वो भी काम नहीं कर रहा है, और ईयर स्पीकर जो है कॉलिंग के दरमियान जो कॉलिंग के द्वारा बातचीत होती है छोटी सी एक स्पीकर के माध्यम से, वो भी स्पीकर इसका काम नहीं कर रहा है। यानी बोल सकते हैं कि पूरा ऑडियो सेक्शन आपका क्या है, म्यूट है, काम नहीं कर रहा है। ये फॉल्ट कैसे आया होगा, तो सिस्टम अपडेट के समय आया होगा। पोको का सीरीज जो है, अगर सिस्टम अपडेट कर रहे हैं, नोटिफिकेशन नहीं आता अपडेट करने का सिस्टम, हाँ, तो वो सिस्टम जब अपडेट कीजिएगा ना, तो उस समय बहुत सारे फॉल्ट क्रिएट होते हैं, जैसे स्पीकर काम नहीं करेगा, कैमरा काम नहीं करेगा, समझे, टच काम करना बंद हो जाएगा, बहुत सारा पोको X2 X3 वगैरह ये सब में फॉल्ट है। तो इसका एक ही सलूशन है, CPU रिवॉल्व होगा, और दूसरा कोई सलूशन नहीं है। बहुत लोग स्पीकर चेंज करते हैं, ट्रैक चेक करते हैं, ऑडियो IC चेंज करते हैं, ये सब कोई सलूशन नहीं है। सलूशन मात्र एक ही है जिसका CPU रिवॉल्व होगा। CPU रिवॉल्व करने के बाद 100% ये प्रॉब्लम क्या होगा, ठीक होगा। अभी देखिए चेक करके दिखाते हैं। देखिए कोई रिंगटोन नहीं बज रहा है, पूरा ऑडियो सेक्शन ही आपका म्यूट है, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, इसका CPU खोलेंगे और खोल के रिवॉल्व करके फिर इसको फिक्स करेंगे। अब फिक्स करने के बाद 100% जो इसका फॉल्ट है वो सॉल्व होगा। डायरेक्ट लाइव करके दिखा रहे हैं अभी। CPU IC को अब क्या करेंगे,
ठंडा हो चुका है, चेक करते हैं। ऑन तो हुआ, अब रिजल्ट देखेंगे, जस्ट वेट थोड़ा सा। चेक करते हैं स्पीकर। सेटिंग में गए, कहाँ गया साउंड? यहाँ है साउंड वाइब्रेशन। तो इस तरीके से जो भी पोको का सीरीज है हम आपको नोट में लिखवा देंगे, किस मॉडल में कौन सा काम करना है, कैसे होता है, नहीं होता, सारी चीज़ें। ठीक है, थैंक यू।